केयर एंड क्योर होमियोपैथी क्लिनिक को आपण मानक स्वागत। आज डिस्कसन करवा कफ माने कफ कफ विथ और विदाउट स्पुटम माने सुखिला काश भी हो पारे, खकार छेप विहीन नहले खकार पड़ी पारे, कफर छाती रे बथा, डिस्पोनिया, निश्वास बड़े पड़ा, विशेषतः राति रे सोई उठला परे बेसी एग्रावेशन हुए, कफटा सही समय बेसी देखा जाए। काशिबाटा राति रे सोई की उठला परे बेसी हुए, चलाबुला कले हुए। विभिन्न प्रकार सिम्पटम्स लक्षण अनुजाई कफ तार प्रकोप देखई थाए। आर किछि कारण विषय आम जानिबा, निमोनिया, पानी जमा हो गले लंग्स रे, प्लूरिसी बोले जहाँ आम कहू, ब्रोंकाइटिस, आजमा, श्वास आउ लंग्स रे इन्फेक्शन हेले, निमोनिया, या चेंजेस वेदर चेंज रे मध्य देखा जाए कफ। हुपिंग कफ जोटा आमे घन घन काश हुए, रेस्टलेस हो जाए, आखिर पानी बाहरी पड़े, निश्वास बढ़े पड़े, काशिया पाई भी रोगी डरे। जमती आगुरी कहली कफ सुखिला काश भी हो पारे, कफ बाहरी पारे। कफर विभिन्न प्रकार कलर भी अच्छी, हलदिया, सबुज, धला, ईसत माटिया, विभिन्न प्रकार कफ हुए। विशेषतः आमे परीक्षा करी जानू टीबी रे ट्यूबरकुलोसिस, सेते बेले कफ परीक्षा कले जना पड़े कौन कौन इन्फेक्शन अच्छी, कौन कौन भाइरस अच्छी। आमे आज आलोचना करिबा होमियोपैथिक औषध, विशेष करी ब्रायोनिया, इपिकाक, बेलाडोना, एकोनाइट, स्पंजिया, हिपरसल्फ कफ बाहर करियारे साहाय्य करे। आलुमिना, एंटिमटाट, एक्साइलिफिका इंडिका, आर्सेनिक आल्बम, विभिन्न प्रकार होमियोपैथिक औषध अच्छी। पाखापाखि 3000 होमियोपैथिक औषध अच्छी काश पाई, माने कफ पाई। तेणु जड़े डाक्तर लक्षण अनुजाई ठीक डायग्नोसिस कले कफर निराकरण होता है। धन्यवाद।